जंगल के बीचों बीच एक बहुत पुराना पेड़ खड़ा था, जिसे सभी जानवर दोस्ती का पेड़ कहते थे। ये पेड़ इतना बड़ा था कि इसकी शाखाएं आसमान को छूती थीं और इसकी जड़ें जमीन के नीचे बहुत दूर तक फैली हुई थीं। ये पेड़ जंगल के सभी जानवरों की यादों का रखवाला था। जो भी इसके नीचे बैठता, उसे अपनी पुरानी बातें, खुशियां और सीखे गए सबक याद आने लगते। इस पेड़ के पास हर रोज जानवर आते, कुछ धूप से बचने, कुछ आराम करने और कुछ अपनी दिल की बातें बांटने। पेड़ कभी किसी को मना नहीं करता था। इसकी छांव में बैठकर सभी को सुकून मिलता। एक दिन जंगल में अचानक शोर मच गया। नन्हा खरगोश टप्पू और नन्ही गिलहरी चंचन आपस में झगड़ पड़े थे। बात बस इतनी सी थी कि दोनों को एक ही झूला पसंद आ गया था। दोनों अपनी जिद पर अड़ गए। ये झूला मैंने पहले देखा, टप्पू चिल्लाया। नहीं, मैं रोज पहले आती हूँ यहाँ। यह मेरा है, चंचन गुस्से से बोली। दोनों जोर जोर से लड़ने लगे। आसपास के जानवर भी इकट्ठा हो गए, लेकिन कोई उनका झगड़ा खत्म न करा सका। आखिरकार एक बुजुर्ग कछुआ आया और बोला, चलो दोनों को दोस्ती के पेड़ के पास ले चलते हैं, वो जरूर कुछ हल निकालेगा। टप्पू और चंचन मुंह फुलाए हुए पेड़ के नीचे पहुंचे। जैसे ही वे उसकी छांव में बैठे, पेड़ की मोटी जड़ें हल्की हल्की चमकने लगीं। हवा में हल्की सी बयार चली और फिर एक जादुई दृश्य उभर आया। पेड़ ने दोनों को एक पुरानी याद दिखाई। एक दिन टप्पू एक गड्ढे में गिर गया था और जोर जोर से मदद के लिए पुकार रहा था। चंचन दौड़ती हुई आई और एक लंबी शाखा से टप्पू को खींचकर बाहर निकाला। दोनों खूब हंसे थे और बाद में पेड़ के नीचे मिलकर गाना गाया था। फिर पेड़ ने दूसरी याद दिखाई। एक दिन चंचन बहुत बीमार थी और अकेली महसूस कर रही थी। टप्पू रोज उसके लिए फल और पानी लेकर आता रहा। वो दिन चंचन कभी नहीं भूली थी। टप्पू शर्मिंदगी से बोला, और मैं भूल गया कि तुमने भी हमेशा मेरी मदद की है। पेड़ ने नरमी से अपनी शाखाएं हिलाईं, जैसे वो खुश हो। पेड़ की एक शाखा नीचे झुकी और झूले पर हल्की हवा चली। अब वो झूला दोनों के लिए बराबर हो चुका था। चंचन ने हाथ बढ़ाया, आओ हम दोनों साथ झूलते हैं। टप्पू ने मुस्कुराकर हाथ थामा। हाँ, दोस्त हमेशा साथ होते हैं। जंगल में एक बार फिर खुशी की फिजा छा गई। सभी जानवर तालियां बजाने लगे। बुजुर्ग कछुआ मुस्कुराया और धीरे से बोला, दोस्ती का पेड़ फिर से अपना कमाल दिखा गया। अगले दिन से यह झूला सिर्फ टप्पू और चंचन का नहीं रहा, बल्कि हर वो जानवर जो नाराज होता, पेड़ के नीचे आता और उसकी पुरानी यादें देखकर सुलह कर लेता। पेड़ न बोलता था, न चलता था, लेकिन उसके दिल में सभी की कहानियां बसी हुई थीं। वक्त गुजरता गया, कई मौसम आए और गए, लेकिन पेड़ वहीं खड़ा रहा, अपनी जड़ों में दोस्तियों को संभाले। जब भी जंगल में गलतफहमियां होती या दिलों में दूरियां आती, सभी जानवर दोस्ती के पेड़ के पास आ जाते। दोस्ती वो खजाना है जो वक्त के साथ पुराना नहीं होता, बल्कि कीमती होता जाता है।